तू कब फ्री होगा? अरे अभी 10 मिनट में फ्री हो जाऊंगा, जरा वॉशरूम जाके आया मैं। ठीक है। चलो बाय। हेलो पानी पी लेती हूँ, कप्स बंद ही नहीं हो रहे। हेलो यार अभी भी हिकअप्स नहीं जा रहे हैं। हेलो कैंडी खा के भी हिकअप्स नहीं जा रहे। सो वियर्ड। हाय गजेश, क्या कर रही है? हमें मेरे हिकअप्स जा ही नहीं रहे। इट इज सो अननोइंग। हिचकी अभी बंद हो जाएगी। बंद हो गए? ऐसे कैसे? अरे वो तू नहीं समझेगी। I am a hunter and she want to see my